और देखो दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है। ये हाईवे जा रहा है जो द्वारका की साइड जाता है, ठीक है, जो नया बना था। प्रधानमंत्री मोदी जी उद्घाटन करने भी आए थे इसका, ठीक है। उसके बगल में ये खेत होता है और हम जा रहे हैं। ये भी धान ही है, अभी बड़ा नहीं हुआ लेकिन धान है। दोनों साइड धान उगा रखा है। व्यू देखो अच्छा लग रहा है, मतलब कि है। इस साइड ये और सामने से ये है, मतलब कि ऐसा नज़ारा। अभी धूप कम है ना तो सही लग रहा है, अगर धूप ज़्यादा होती तो फिर मज़ा नहीं आता। इसलिए देखो ये धान देखो, कहीं छाया में रुकेंगे उसके बाद देखो। नहीं उसने चेहरा किसी और साइड कर दिया।